राम राम भाई सारे ने स्वागत है आपका अपने चैनल और आज की इस नई वीडियो में। तो भाई आज की इस नई वीडियो में हम जानकारी देंगे बलेर खानपुर जिला कपूरथला में 2 दिसंबर यानी आज के दिन एक बहुत बड़ा कबड्डी कप हो रहा था, जिसमें बेस्ट रेडर बेस्ट कैचर को बाइक दी गई है। अब हम बात करेंगे वहां पर कौन सी टीम पहली रही, कौन सी टीम दूसरे नंबर पर आई, बेस्ट रेडर और बेस्ट कैचर कौन निकला। यहाँ पर बड़े बड़े सुपरस्टार खिलाड़ी खेल रहे थे। दीप दुबरजी, साजिश शेरकपुर, गुरविंदर खुन्नन, पिंडू सीचेवाल, दीप दुबरजी बड़े बड़े सुपरस्टार खिलाड़ी खेल रहे थे। तो भाई ये सारी जानकारी देंगे, वीडियो में आखिरी थी बने रही हो। चैनल पर पहली बार आए हो चैनल ने भी सब्सक्राइब जरूर कर लियो। तो भाई 2 दिसंबर का कबड्डी कप था, ये बलेर खानपुर जिला कपूरथला में था। वहां पर इनामों की बात करें तो पहला इनाम था 1 लाख, दूसरा 75,000, बेस्टों को बाइक। अब हम बात करें पहली टीम की, तो पहली टीम रही है दयालपुर, जिसके पॉइंट थे 19.5। दूसरी टीम रही है बलेर खानपुर, जिसके पॉइंट थे 12। बेस्ट रेडर बेस्ट कैचर की बात करें तो यहाँ पर बेस्ट रेडर है जिसने 11 रेड लगाकर 11 पॉइंट हासिल किए हैं, दीप दुबरजी। बेस्ट कैचर है जिसने 60 टच लेकर 2 जफ्फे लगाए हैं, मनप्रीत सिंह उर्फ मनी दयालपुर। तो भाइयों 1 नंबर का सिरे का फाइनल मैच लग गया। जो भी भाई इस मैच ने देखना चाहो तो इसका लाइव या कबड्डी 365 पे, तो सारे भाई लाइव ने जरूर देख लियो। वीडियो बढ़िया लगी हो तो वीडियो लाइक, चैनल ने सब्सक्राइब जरूर कर दियो।